लगता है आज इस दीवार पर ही पेंटिंग बनानी पड़ेगी। हेलो मिस्टर, क्या तुम मेरे टी शर्ट पर पेंटिंग बना दोगे? नहीं बनाऊंगा। क्यों नहीं बनाओगे? सबकी टी शर्ट पर तो बनाते फिरते हो। मेरी मर्जी क्यों बनाऊं? आज तुम्हें मेरी टी शर्ट पर पेंटिंग बनानी ही पड़ेगी, वरना तुम्हारी वीडियो को कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करेगा। अरे अरे मैडम, ऐसी बद्दुआ मत दो। मैं अभी आपके टी शर्ट पर एक बढ़िया सी पेंटिंग बना देता हूँ, लेकिन इसके बदले में आपको मुझे 100 रुपए देने पड़ेंगे। नहीं नहीं, मैं आपको कोई रुपए नहीं दे पाऊंगी, लेकिन हाँ, मैं आपकी एक हेल्प जरूर कर सकती हूँ। दोस्तों, आज जितने भी अच्छे लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में इसके पेंटिंग की तारीफ जरूर करना। चलो मैडम, आप भी खुश हो जाओ अब। लो, आपके कहने पर मैं भी खुश